हाय हेलो दोस्तों, टेक्निकल चैनल स्टोरीज में स्वागत है आपका। आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो को आप देख सकें। पहले इसका मदरबोर्ड पर देखते हैं। ये मदरबोर्ड है MSI H110M Pro VH Plus सॉकेट L9A1151MB। ये 3408 रुपीज़ का है, यानी 3408। ये DDR4 को बूस्ट टेक्नोलॉजी इसमें है। इसके बहुत अच्छा रेटिंग है। DDR4 ये सपोर्ट करता है। ये इसका 3 ईयर वारंटी है। और नेक्स्ट पीसी के मेन पार्ट यानी प्रोसेसर के बारे में चलो देखें। ये इंटेल पेंटियम G4560 7th जनरेशन प्रोसेसर है। ये ड्यूअल कोर प्रोसेसर है। इसके भी बहुत अच्छे रेटिंग है। इसमें ऑफिस का काम, घर का काम भी अच्छे से कर सकते हैं। इसमें PUBG जैसा गेम स्मूथ प्ले कर सकते हैं। इसमें हाइपर थ्रेडिंग है। इसका रेट है 7890 यानी 8000 अप्रॉक्सीमेटली होगा। दोस्तों, आजकल ये प्रोसेसर गेमिंग पीसी बिल्ड में बहुत धूम मचा रहा है। इसका स्पीड है 3.5 GHz। इसका भी 3 इयर्स वारंटी दे रहे हैं इसका मैन्युफैक्चरर। और नेक्स्ट जानते हैं रैम के बारे में। ये अडाटा DDR4 रैम है। इसका रेट है 2950। ये इसका भी बहुत अच्छा रेटिंग है। ये भी बहुत अच्छा काम करता है। और नेक्स्ट पीसी के स्टोरेज यानी हार्ड ड्राइव के बारे में चलो देखें। ये Seagate 500 GB हार्ड ड्राइव है। इसका प्राइस है 1500। इसमें ऑफिस, घर और लो लेवल का गेमिंग करने के लिए ये काफ़ी होगा। यदि आप आपके पीसी में ज़्यादा स्टोरेज चाहते हो तो WD Blue 1TB हार्ड ड्राइव ले सकते हैं। इसका प्राइस है 3650। इसका डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहिए तो देख सकते हैं। और नेक्स्ट पीसी का पावर सप्लाई यानी SMPS के बारे में चलो जाने। ये iBall 450W यानी वाट्स का है। ये iBall कंपनी का बेहतरीन SMPS है। इसका वैल्यू है सिर्फ 900। ये बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई करता है आपके पीसी को। और नेक्स्ट UPS के बारे में चलो जान लें। ये वी-गार्ड कंपनी का UPS है। इसका मॉडल नेम है वी-गार्ड UPS 600। ये 600 वाट का है। इसका प्राइस है 2200। इसका बैकअप पे 10 to 15 मिनट्स। ये बहुत ही अच्छा UPS है। इसका वारंटी है 12 मंथ्स यानी 12 महीना। नेक्स्ट पीसी बिल्ड का आखिरी कंपोनेंट्स कैबिनेट, माउस और कीबोर्ड के बारे में चलो जानिए। इन्हें आप ऑफलाइन मार्केट में खरीदे तो ये काफ़ी सस्ते में आपको मिलेंगे। कैबिनेट 1000 to 1500 में बहुत ही अच्छा कैबिनेट आपको मिलेगा।
और कीबोर्ड और माउस भी तो 500 से 500 to 700 में बहुत ही अच्छा कीबोर्ड और माउस आपको मिलेगा आपके पीसी के लिए। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिल सके।